हेलो पेरेंट्स। क्या आपका बच्चा भी बार बार खांसी कर रहा है और रात को सो नहीं पाता है या फिर हर सीजन चेंज होने पर कफ होने लगता है? डोंट वरी। बच्चों को खांसी क्यों होती है? देखिए, कफ एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जब बच्चों को इन्फेक्शन या इरिटेशन से बचाने के लिए होता है। जब भी कोई वायरस, डस्ट या म्यूकस बच्चों के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी सांस की नाली में जमा होती है, तो बॉडी कफ के जरिए इसे बाहर निकालने की कोशिश करती है। बच्चों में खांसी होने के अलग अलग रीजंस हो सकते हैं। जैसे नंबर एक कारण होता है वायरल इन्फेक्शन। कॉमन कोल्ड, फ्लू, आरएसवी वगैरह से कफ हो सकता है। नंबर दो, एलर्जीज। धूल, मिट्टी, धुआं, पॉल्यूशन, केमिकल स्मेल या किसी और चीज से एलर्जी अगर हो तो उससे भी कफ उन्हें होता है। इसी तरह नंबर तीन, एस्मा। अगर बच्चे को कफ रात में बढ़ जाता है, उन्हें बार बार होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, मौसम के साथ बदलता है, तो ये एस्मा भी हो सकता है। इसी तरह नंबर चार, पोस्ट नेजल ड्रीप। जब नाक में ज्यादा म्यूकस जमा हो जाता है तो वो बच्चे के गले में गिरता है और उससे भी कफ ट्रिगर होता है। नंबर पांच, वोपिंग कफ। ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो कंटिन्यूअस और सीवियर कफिंग का रीजन होता है। नंबर छह, रिफ्लक्स। पेट से एसिड ऊपर आने से भी कफ हो सकता है, स्पेशली छोटे बेबीज में ज्यादा होता है। और नंबर सात, निमोनिया। चेस्ट के इन्फेक्शन भी कफ की वजह हो सकते हैं। बच्चों की खांसी अलग अलग तरीके की होती है और उसकी आवाज से हम पता कर सकते हैं कि ये खांसी का रीजन क्या है ना इंटरेस्टिंग? तो चलिए जानते हैं और सुनते हैं डिफरेंट टाइप्स की कफ्स। उसमें नंबर एक होता है ड्राई कफ। इसमें ज्यादा इरिटेशन होता है लेकिन म्यूकस नहीं होता। ये वायरल इन्फेक्शन या एलर्जी का साइन हो सकता है। नंबर दो होता है वेट या प्रोडक्टिव कफ। इसमें म्यूकस या बलगम आता है जो चेस्ट इन्फेक्शन या कॉमन कोल्ड का इंडिकेटर हो सकता है। नंबर थ्री पे होता है बार्किंग कफ। ये क्रूप इन्फेक्शन में होता है और इसमें बच्चे की आवाज डॉग की बार्किंग जैसे लगती है। क्रूप सांस की नाली के ऊपरी हिस्से का वायरल इन्फेक्शन होता है। सुनिए। नंबर चार, whooping कफ। एक कंटिन्यूअस कफिंग स्पेल्स जिसमें सांस लेने में भी मुश्किल होती है और उसके बीच में एक की साउंड आती है। सुनिए। तो ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और इसमें प्रॉपर और जल्दी ट्रीटमेंट की जरूरत होती है। नंबर पांच, वीजिंग यानी सीटियों की आवाज आना। ये सीवियर एलर्जिक कफ या एस्मा की अलामत हो सकती है। ऐसे और इस सिचुएशन में इमीडिएटली नेबुलाइज या इनहेलर का इस्तेमाल करना जरूरी होता है। दोस्तों चलिए जानते हैं अब खांसी का इलाज क्या है। बच्चे की उम्र और खांसी की वजह क्या है उस हिसाब से उसकी मेडिसिन एडवाइस की जाती है। लेकिन किसी भी तरह की खांसी में नेबुलाइजेशन करना एक सेफ और इफेक्टिव ट्रीटमेंट है जो डॉक्टर की एडवाइस से दिया जा सकता है। ये म्यूकस को लूज करने में और ब्रीदिंग को बेहतर बनाने में मदद करता है और इसकी एक्शन भी बड़ी क्विक है। शुरुआत में आप नॉर्मल सलाइन 3 ml लेकर बच्चे को हर 6 से 8 घंटे में नेबुलाइज कर सकते हैं। और अगर डॉक्टर ने आपको कोई मेडिसिन एडवाइस की है तो उसे भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं। क्या बच्चों को कफ सिरप देना सेफ है? जी नहीं। स्पेशली 4 साल के नीचे के बच्चे को मार्केट में जो ओवर द काउंटर यानी मेडिकल पर अवेलेबल होने वाले कफ सिरप होते हैं, बिल्कुल ना दें। ये उनकी ब्रीदिंग को स्लो करते हैं और साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। कफ सिरप सिर्फ और सिर्फ स्पेशली डॉक्टर की सलाह से ही यूज करें। कुछ सिरप ऐसे भी होते हैं जो खांसी को पूरी तरह से दबा देते हैं। हम उन्हें कफ सप्रेसेंट कहते हैं। ये तो किसी भी उम्र के बच्चे को देना ठीक नहीं है। तो जो कफ सप्रेसेंट्स है जो खांसी को रोकने के लिए दिए जाते हैं, छोटे बच्चों के लिए सेफ नहीं होते। ये बलगम को अंदर ट्रैप कर देते हैं
और इन्फेक्शन या निमोनिया को बढ़ा सकते हैं। इन सिरप में डेक्स्ट्रोमेथर्पेन नाम की मेडिसिन यूज होती है जो कि ब्रेन पर इफेक्ट करती है और खांसी के रिफ्लेक्स को रोक देती है। कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। स्टे सेफ एंड कीप योर लिटिल बग्स हेल्दी। अपना और अपनों का ख्याल रखें। थैंक यू।